हाँ जी फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो चलिए एक बार मैं आपको सुना के बता देता हूँ कि कैसे रिंगटोन आप बना सकते हैं। एक बार आपको मैं अभी रिंगटोन बजा के सुना देता हूँ। तो चलिए सुनिए आप, ये कैसी लगेगी आपको रिंगटोन। फिर आपको मैं बताऊँगा आप भी कैसे ये रिंगटोन बना सकते हैं। Sharvan Singh, please pick up the call. Sharvan Singh, please pick up the call. हाँ तो फ्रेंड्स, आप भी ये रिंगटोन अपने जो नाम की रिंगटोन है वो बना सकते हैं और अपना नाम इसमें डाल सकते हैं और आपका नाम है वो बोला जाएगा। तो आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।